الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين وآله الطيبين الطاهرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قابل صد احترام تعظیم معزز محترم بزرگوں، نوجوان دوستوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. گزشتہ جمعۃ المبارک کے موقع پر اس ماہ محرم الحرام کی حرمت، اس کی افضلیت، اس کی اہمیت اور اس کی افادیت کے عنوان سے چند گزارشات آپ حضرات کی خدمت بابرکت میں عرض کی گئی تھیں. اسی کے تسلسل میں آج ماہ محرم الحرام کی اہمیت اور اس کی افادیت پر کچھ گفتگو کی جائے گی. دعا فرمائیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس عاجز بندے کی زبان سے حق حق اور سچ سچ بات نکلوائے، اور جو کچھ بھی بات نکلے سب سے پہلے اس کہنے والے عاجز کو، آپ تمام سننے والوں کو عمل کی توفیق نصیب فرمائیں. میرے بھائی بزرگوں اور دوستو، جس طرح سے انگریزی سال کے 12 مہینے ہوتے ہیں، جس کا آغاز جنوری پر سے شروع ہو کر دسمبر پر ختم ہوتا ہے، جنوری کے آغاز کے ساتھ ہی دنیا ہی کو سب کچھ سمجھنے والے، دنیا کے لیے اپنی زندگی جینے والے، نئے سال کے آغاز کے ساتھ ہی نئے سال کے استقبال، لہو لعب اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کے ساتھ کرتے ہیں، ویسے ہی انگریزی سال کے اختتام بھی دسمبر، یہ بھی لہو لعب میں اور مکر و فریب اور مختلف قسم کے شرک میں یہ سال کو ختم کرتے ہیں. لیکن جہاں تک ہمارے اسلامی سال کا تعلق ہے، یہ اکثر اور بالکل مختلف ہے. ہم اپنے سال کا آغاز، سال تو یقیناً خوشی اور مسرت کے لیے ہوتا ہے، لیکن ہم اس سال کا آغاز
उस तरह से नहीं मनाते जिस तरह से कि मुनकिर और काफिर लोग सेलिब्रेट करते हैं। इस साल के आगाज के साथ ही हमें इस माह के अंदर जो वाक़ा रोनुमा हुआ इस्लाम का, इस्लाम की अहमियत, इस्लाम की हुरमत और इस्लाम की परवान चढ़ाने के लिए जो वाक़ा हुआ था, जिसको वाक़ा करबला के नाम से याद करते हैं, जब ये महीने का आगाज़ होता है तो बजाय खुशी और मसर्रत और एक दूसरे को मुबारक देने या एक दूसरे के लिए मिठाई तकसीम करने के, इस साल के आगाज़ के साथ ही करबला का वाक़ा दोबारा याद हो जाता है और ताज़ा हो जाता है और आँखों के अंदर नमी छा जाती है। मेरे भाइयों, बुजुर्ग और दोस्तों, गुज़िश्ता मरतबा मैंने अपनी बात यहाँ पर ख़त्म की थी कि इस्लामी साल का इख्तिताम होता है माह ज़ुल्हिज्जा। दरअसल ये भी कुर्बानी का और सैक्रिफाइस का महीना था जिसमें अल्लाह तबारक व तआला के नबी हज़रत सय्यदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने अपने लख्त जिगर नूर नज़र हज़रत सय्यदना इस्माईल ज़बीउल्लाह अलैहिस्सलाम की अल्लाह तबारक व तआला की राह में कुर्बान किया था। और जब ये साल ख़त्म होकर नए साल का आगाज़ होता है तो इस नए साल के आगाज़ के अंदर भी नवासे रसूल हज़रत सय्यदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन की शहादत से इस नए साल की याद और नए साल का आगाज़ होता है। मैंने आज कुरान करीम फुरक़ान हमीद सूरतुल बकरा दूसरा पारा और तीसरे रुकू की पहली आयत करीमा मैंने तिलावत की है। इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं कि या अय्युहल्लज़ीन आमनु, ए ईमान वालो, इस्तईनु, मदद चाहो। इस्तईनु, इसके अंदर सेगा अमर का सेगा है और कहा गया कि इस्तईनु, मदद चाहो, बिस्सब्री वस्सला, सबर के साथ और नमाज के साथ। यानी कि अल्लाह तबारक ताला ईमान वालों से खिताब करके कह रहे हैं कि देखो, तुम्हारी जिंदगी के अंदर मुश्किलात भी आएंगे, तुम्हारी जिंदगी के अंदर रुकावटें भी आएंगी, तुम्हारी जिंदगी के अंदर आजमाइशें भी आएंगी, तुम्हारी जिंदगी के अंदर तकालीफ भी आएगी। जब कभी तकलीफ का सामना करना पड़े, जब कभी मुश्किल आन पड़े, तो इस मुश्किल के अंदर सबर का दामन नहीं छोड़ना, बल्कि मुश्किल के अंदर अल्लाह तबारक तआला से मदद चाहना सबर के जरिए से। और फिर भी अगर अल्लाह तबारक तआला की सबर तुम्हें ना मिले तो अल्लाह तबारक तआला से मदद चाहना नमाज के जरिए से। हमारा ये मामूल है, जब कभी कोई मुश्किल आ पड़ती है तो वाविला मचाते हैं, चीख पुकार करते हैं। मिसाल के तौर पर रमजान मुबारक के अंदर रोजा रख लिया, गर्मी की तेजी आ गई या मौसम गर्म हो गया और रोजा लगने लगा तो अब अपना गुस्सा और रोजे का इजहार अपने बीवी बच्चों पे कर रहे हैं, बात बात पर खफा हो रहे हैं और चीख पुकार कर रहे हैं, एक दूसरे को गाली गलौज कर रहे हैं। तो मेरे भाइयों, बुजुर्ग और दोस्तों, ये तरीका इस्लाम का नहीं, ये तरीका इस्लाम का शेवा नहीं है, बल्कि इस्लाम के खिलाफ है। तो वैसे ही इस्लाम के अंदर तालीम दी गई है कि तुम्हें अल्लाह तबारक तआला आजमाएगा। कुरान करीम की इसी सूरत में आगे इशारा फरमाया गया कि वला नब्लुअन्नकुम बिशैइम मिनल खौफ, अल्लाह तबारक तआला तुमको आजमाएगा खौफ के जरिए से। वला नब्लुअन्नकुम मिनल खौफ वल जुअ वनक्सिम मिनल अम्वाल, तुम्हें खौफ के जरिए से, तुम्हें परेशानी के जरिए से और तुम्हारे माल के अंदर नुकसान की वजह से और तुम्हारे जानों के नुकसान की वजह से और तुम्हारे फलों की कमी के नुकसान की वजह से अल्लाह तबारक तआला तुम्हें आजमाएंगे। उलमाए किराम इसकी तशरीह यूं बयान करते हैं,
अल्लाह तबारक ताला बंदे को कुछ देकर आजमाते हैं, फिर बंदे से वापस लेकर भी आजमाते हैं। अब मिसाल के तौर पर औलाद का देना सिर्फ अल्लाह ताला ही के हाथ में है, औलाद न किसी वली के हाथ में है, न किसी नबी के हाथ में है, न किसी फरिश्ते के हाथ में है, अल्लाह तबारक ताला ही के हाथ में औलाद का देना है। अगर ये औलाद का देना किसी वली के किसी और बुजुर्ग के हाथ में होता तो उन लोगों से पूछ लो जो खुद ला औलाद है, लोगों को औलाद बांटते फिर रहे हैं कि जनाब आपको खुद औलाद क्यों नहीं हुई। तो मेरे भाई बुजुर्गों और दोस्तों याद रखो, करने वाली जात और देने वाली जात एक अल्लाह की है, और इसमें तौहीद का दर्स भी है। जब हमने कलमा पढ़ा है कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीकला, कि गवाही देता हूं मैं कि अल्लाह ताला एक है, वहदहु वो एक है और ला शरीकला उसके साथ कोई शरीक नहीं, तो फिर मेरे भाई बुजुर्गों और दोस्तों अब अल्लाह तबारक ताला के अलावा किसी और से मांगना, किसी और से उम्मीद रखना, किसी और से किसी बात का होने का यकीन रखना, इसका नाम शिर्क है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनू बिस्सब्र वस्सलाह, ईमान वालो अल्लाह तबारक ताला से मदद चाहो, मदद करने वाला सिर्फ खुदा की जात है, तुम्हारे मुश्किल में साथ देने वाला सिर्फ खुदा की जात है। अल्लाह तबारक ताला ने किसी को औलाद दी और किसी से औलाद छीन ली, औलाद का देना भी अल्लाह के अख्तियार में है, औलाद का छीनना भी अख्तियार के अंदर है, औलाद के देने के साथ औलाद को अल्लाह तबारक ताला इस दुनिया के अंदर जिंदा रखना यह भी अल्लाह के अख्तियार में है। 9 महीने तक औरत अपने पेट में बच्चे को पालती है, परवरिश उसके पेट में इसकी परवरिश हो रही है। जब 9 महीने का वक्त होता है, अब जब बच्चा बाहर निकलने का वक्त आता है तो डॉक्टर कहते हैं कि भाई किसी वजह से अंदर बच्चे की डेथ हो गई। 9 महीने तक वो मां इंतजार करते रही, और जब 9 महीने के वो घर बाहर निकलने का वक्त आया तो फिर वो बाहर निकला, लेकिन इस हालत के अंदर कि वो मुर्दा हो गया। बताओ क्या किसी दुनिया के किसी साइंटिस्ट के अंदर या दुनिया के किसी डॉक्टर्स के अंदर क्या ऐसा अभी अला याद हुआ है कि बच्चा मां की कोख से मरकर पैदा होता है और बाहर निकलने के बाद डॉक्टर ने उसको दोबारा जिंदा कर दिया? नहीं मेरे भाई बुजुर्गों और दोस्तों, मारना और जिलाना यह सिर्फ अल्लाह के अख्तियार में है। औलाद का देना अल्लाह के अख्तियार में, औलाद का लेना भी अल्लाह तबारक ताला के अख्तियार में है। अब अल्लाह तबारक ताला कहते हैं कुरान करीम की सियात में इरशाद फरमाया कि वला नब्लुवन्नकुम बिशयइन मिनल खौफ वल जुअ वनक्सिम लिल अमवाल वल अनफुस वस समरात वबशरिस साबिरीन। ऐ हबीब किब्रिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन लोगों को आप खुशखबरी सुना दीजिए। कितनी खुश सुनाइए खुशखबरी, उन लोगों को खुशखबरी सुना दीजिए जो तकलीफ में और मुसीबत में और बीमारी में जब पढ़ते हैं तो अपने रब को याद करते हैं। 3 चीजें दोस्तों ऐसी है जिसको मांगने का हुक्म नहीं है, जिसको अल्लाह से मांगने का हुक्म नहीं है, लेकिन ये 3 चीजें बड़ी ही अच्छी हैं, इसमें अल्लाह तबारक ताला का कुर्ब नसीब होता है। उसमें एक क्या है, बीमारी है। एक बीमारी है, जब बंदा बीमार पड़ता है तो फिर अल्लाह तबारक ताला का उसको कुर्ब नसीब होता है। इसीलिए हुक्म दिया गया है कि बीमार की आयादत के लिए जाओ। हर मुसलमान के हर मुसलमान पर 5 फर्ज है। कितने फर्ज है? 5। हर मुसलमान के मुसलमान पर 5 हुकूक है। एक मुसलमान भाई है, अल मुस्लिम हक़ुल मुस्लिम, मुसलमान का मुसलमान पर हक है। तो फरमाया कितने हक है? फरमाया कि 5 हक है एक मुसलमान के दूसरे मुसलमान पर। सबसे पहला हक यह है कि अगर मुसलमान सलाम करे तो दूसरा मुसलमान उसको सलाम का जवाब दे, ये पहला हक है मुसलमान का। और दूसरा हक यह है कि मुसलमान अगर बीमार पड़ जाए, बीमार हो जाए तो उसको आयादत के लिए जाए, और आयादत के लिए जाने के बाद कितना सवाब मिलेगा, हदीस पाक के मफहूम में बात मिलती है।